9 जिला को जारी हैला येलो वार्निंग। आगामी 3 घंटा पर्यंत 9टी जिला को सतर्क कराइला पाणीपाग विभाग। वर्षा घड़घड़ी सह झड़ तोफान पूर्वानुमान करी बालेश्वर, भद्रक, मयूरभंज, पुरी, खोर्धा, कटक, जगतसिंहपुर, जाजपुर एवं गजपति जिले में गोटिए किंबा 2टी स्थान रे आगामी 3 घंटा मध्यरे वर्षा और घड़घड़ी तासह घंटा प्रति 30 रु 40 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबार संभावना रही। सेपटे आसुछि आउ 2टी लघुचाप जार प्रभाव में राज्य में सेप्टेम्बर 1 रु प्रबल वर्षा हेबार संभावना रही। सेप्टेम्बर प्रथम सप्ताह गोटिए लघुचाप और द्वितीय सप्ताह आउ गोटिए लघुचाप नहीं पाणीपाग विभाग पक्षरु पूर्वानुमान जारी होइछि। पाणीपाग विभागर आकलन अनुसार सेप्टेम्बर 3 तारिख बेलू उत्तर बंगोपसागर रे एक लघुचाप सृष्टि होई पारे। यह अधिक घनीभूत होई 5 तारिख रे अवपातर रूप नेबार संभावना रही। यहाँ परे द्वितीय सप्ताह बेलू पुणी आउ एक लघुचाप मध्य सृष्टि हेबार संभावना अछि। ओडिशा रे असंता अगस्ट 31 रु सेप्टेम्बर 3 भितरे प्रबल वर्षा होई पारे।